मैं कहाँ हूँ? ये गाँव है यार। यहाँ क्या कर रहे हैं? क्या है यार हम लोग? अस्सलाम वालेकुम, आई एम नासिर खान जान। गैस आज मैं इन चारों को सजा दूंगा। आज मैंने जिक्सो का मास्क पहना है, बहुत अच्छा लग रहा है, आप लोग को भी अच्छा लगेगा। ये दोस्तों के साथ बैठ के मोबाइल इस्तेमाल करता था। ज़्यादा इस्तेमाल करना मोबाइल हेल्थ के लिए अच्छा नहीं होता और इग्नोर करना भी अच्छा नहीं होता। मैंने कभी इग्नोर किया यार, बात तो करता था मैं तुम लोगों से ना। नहीं आता हूँ, टाइम नहीं होता मेरे पास, उनके पास स्कूल के पास जाया करूँगा। क्यों तू नहीं जाता वहाँ क्या? नहीं ना। वो तू जाते हो जहाँ जाता था तू? हाँ जो तू काम करने जाता था। क्या? कौन? अबे जहाँ तू नौकरी करने के लिए तूने अपनी वैकेंसियाँ दी हैं। कौन सी? मोबाइल में ही लगा रहता है यार इसी में घुसा यार, एक मिनट रुक जा यार। हर बात में इग्नोर करता रहता है। एक मिनट रुक जाओ यार, रुक जाओ एक मिनट। तू एक काम कर, तू जा, मारे हम लोग बात कर, जा तू जा। तू मोबाइल को जेब में रख के हमसे बात कर यार एक 5 मिनट रुक जाओ, क्या हो जाएगा तुम लोगों को यार? 5 मिनट क्या, तू जब भी हम तेरा इसको आज मैं सज़ा के तौर पर अपना सबसे फेमस सॉन्ग सुनाऊंगा, वो भी पूरा एक दिन। पहनाओ इसको हेडफोन, जल्दी पहनाओ। यार प्लीज अपना गाना मत सुनाओ, मैं आइंदा के बाद फ्रेंड्स को इग्नोर नहीं करूंगा। प्लीज यार, प्लीज खुदा का वास्ता यार, प्लीज यार। कौन सा गाना लगवा रहे हो यार? इसका गाना मत सुनाओ यार। यार गोली मार दो खुदा का वास्ता यार तुम्हें यार। इसको तो प्लीज उर्दू यार, भी बोलना इसका नहीं गाना आता। मत सुनाओ यार। यार यार ये क्या बकवास है? हटाओ यार प्लीज, खुदा प्लीज ये गाना हटवा दो यार प्लीज। यार खुदा का वास्ता यार, ये क्या बकवास है? हटवा दो प्लीज, प्लीज यार। गाइस इसको मेरा सॉन्ग इतना पसंद आया कि इसने मेरे लिए जान दे दी। ये वाला लड़का गाइस बहुत कंजूस है, इसके जेब में पैसे होते थे लेकिन ट्रीट नहीं देता था। गोलमाल देखी तूने? अबे हाँ देखी। अरे क्या टाइट मूवी है। और यार तू अपनी भाई की ट्रीट कब दे रहा है? यार तेरे को ट्रीट चाहिए ना, देता हूँ ना मैं। यार रोजाना के बहाने तेरे यार कब देगा तू? अजीब बात कर रहा है। हाँ घर पे ही। हेलो हेलो, हाँ आवाज नहीं आ रही थी। हेलो, ज़ेर खाने के पैसे नहीं, तो ट्रीट भी करूँगा। अबे भाई यार मैं ट्रीट देता तो था। झूठ बोल रहा है ये गाइस, झूठ बोल रहा है, और झूठ बोलना बहुत ही बड़ा गुनाह है। इसका आज मैं ट्रीट से सजा दूंगा। मिट्टू काटो उसका, मिट्टू। अबे भाई यार नहीं कर यार, खुदा का मान यार। गाइस इसका वाला तो चूजा है। इसको तो बहुत ही मज़ा आ रहा है गाइस, कंजूसों के लिए यही सजा है। इसका चूजा तो कट गया है गाइस। ये वाला बंदा हर जगह बैठ के सिगरेट पीता था। सिगरेट बहुत नुकसानदेह है, जिससे आँख कान दिमाग का बाकी सबका कैंसर होता है, और ऐसे कमीनों को आग लगा के सज़ा देनी चाहिए। नहीं पीता हूँ। मुझे थोड़ा नीचे का नजर नहीं आ रहा यार। जबरदस्त। Fans, flags and billboards for this big occasion. Yes, it's 2-0 and the series is gone for Sri Lanka. But in terms of vibe and atmosphere, कोई इंसानों वाली हरकतें कर लिया कर, अल्लाह के बंदे। तू मुंह पे फेंक रहा है यार, एलर्जी है इस चीज़ से, मुझे तुझे पता भी है। समझा यार इसको यार। उठ यार इधर से, उठा है अबे तेरा सर नहीं है यहाँ पे, क्या हो गया तेरा? इतना बाप इधर हमारे साथ नहीं किया कर यार, जिनी कैंसर हो जाएगा मुझे यार, ये कसम से। क्या लंग्स फेफड़े मेरे बेड़ा गर्क करे। तैमूर मैच लगा यार, इसको बाहर निकाल यार। हाँ छोटे, चलाओ उसको, चलिए चलाओ। क्या कर रहे हो? नहीं कर क्या पेट्रोल क्यों डाल रहे हो?
पेट्रोल नहीं तो क्या पानी डालेगा तुम्हारे में वो? जलाओ इस कैंसर फैलाने वाले को। नहीं करो यार, नहीं करो, नहीं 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 करा, नहीं कर, नहीं नहीं कर, नहीं करो, नहीं। इसके तो पकोड़े बन रहे गाइस। ये लास्ट वाले गाइस दोस्तों को टोपी करता था, लड़कियों के साथ हर जगह जाता था। कोई सी भी देख लेंगे यार, तू ये पहले चले तो सही, हमेशा प्लान कैंसिल करता है यार। ठीक है। पक्का जाऊंगा, पक्का। चल सही है, ठीक है। देख ले बेटा, तू हर बार टोपी कर देता है। अबे जाऊंगा ना, बस सही है, ठीक है, ओके। अबे यार ये क्या बोल रहा है? हेलो जूनी, हाँ किधर है यार? आज मूवी का सीन था ना? मूवी का सीन था? अबे यार मेरे सर में बहुत दर्द हो रहा है, तबीयत ख़राब है सीरियस में यार। अबे यार तूने फिर टोपी कर दी है। अबे टोपी नहीं कर रहा यार, सीरियस बहुत सर में दर्द हो रहा है यार, खांसी भी है। अटैक हो जाएगा। दोस्तों को झूठ बोलता था, इसको फ़ौरन से बिजली का जोर का झटका दो, झटका, जोर का झटका। यार प्लीज यार नहीं कर यार, क्या कर दो प्लीज यार, टोपियां नहीं दूंगा यार, प्लीज यार, क्या कर रहे हो यार? नासिर भाई यार, अम्मी कब से कॉल करी, मैं जा रहा हूँ यार, प्लीज यार नहीं। हाँ तुम जाओ अम्मी के पास, तुमको चुम्मी बाद में दे देगा। प्लीज आज मैं टोपियां नहीं दूंगा। ये मेरा चैलेंज है, ये ज़रा टाइम बर्दाश्त। मैं तो बच गया, तो लाइट चले गई यार। ओए के इलेक्ट्रिक जिंदाबाद।